सी क्रिएचर इतने वियर्ड है कि तुम्हारे दोस्त नॉर्मल लगने लगे। यह है सी हॉर्स, दुनिया का सबसे घटिया स्विमर। पानी हल्का सा तेज हो तो सीधा डूब जाता है। ओलंपिक में हो तो मेडल तो दूर, क्वालिफाई भी ना करे। स्टारफिश के पास ब्रेन ही नहीं होता और फिर भी जिंदा है, स्ट्रेस फ्री है, खुशी से रहता है। ये तो ऐसे लग रहा है मेरे दोस्त की बात हो रही है। लॉबस्टर 100 साल तक जिंदा रहते हैं और जितने पुराने होते हैं उतने ही बड़े होते हैं। लॉबस्टर की बात हो रही है। और लास्ट में क्लाउनफिश का पार्टनर मर जाए तो बंदा खुद ही जेंडर स्विच कर लेता है। मतलब नीमो का पापा कल से मम्मी हो सकता है। सब्सक्राइब कर लेना।